अस्सलाम वालेकुम। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। चलें, सबसे पहले आज की अच्छी बात, हमेशा याद रखें कि बेहतरीन दिन हासिल करने के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है और सब्र करना पड़ता है, क्योंकि सब्र एक ऐसी सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती, ना ही किसी के कदमों में और ना ही किसी की नजरों में। चलें, ये तो हो गई अच्छी बात। चलें, अब चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, मज़ेदार से दाल चावल। जी, दाल चावल के लिए मैंने सबसे पहले ली है मूंग और मसूर की दाल। इसको मैंने 1 घंटे पहले भिगो दी थी। और 2 टेबल स्पून मैंने चने की दाल ली थी, इसको भी मैंने भिगो दिया था। ये टोटल मिला के पूरी हो गई हमारी 1 पाव, तकरीबन ऑलमोस्ट 1 पाव हो चुकी है ये, बिल्कुल सबको मिला के। इसके अलावा मैंने लिया है 1 लार्ज साइज का टमाटर, तो मैंने बारीक चॉप कर लिया है। 1 टीस्पून मैंने लिया अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, ½ टीस्पून हल्दी पाउडर एंड नमक हस्बे जायका। 2 से 3 अदद हरी मिर्च ली है। चलिए मैं बताती हूँ अब क्या करना है। सबसे पहले ये देखें, एक पैन में मैंने ऑलमोस्ट 2 ग्लास पानी को बॉईल करने के लिए रखा है। बस ज़्यादा बॉईल नहीं करेंगे, मैंने इसको रख दिया है। अब इसमें मैं पहले दाल ऐड करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारी दाल गई। आहिस्ता आहिस्ता करके दाल को हम जितना टाइम भिगोते हैं ना, फिर ये होता है कि दाल कुक होने में कम टाइम लेती है, ये हमारी फिर जल्दी बन जाती है। इसलिए आप इसको थोड़ा टाइम पहले ही भिगो दें। ये देखें, अब इसके साथ ही हमारी चने की दाल भी जाएगी। इसके साथ ही हम टमाटर ऐड कर देंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च और ये हमारे स्पाइसेस, ये भी ऐड कर दिए हमने। अब इसको हम एक दफा स्लो फ्लेम करेंगे, हाई करेंगे, फिर उसके बाद हम स्लो कर देंगे। 1 टेबल स्पून हम इसमें कुकिंग ऑयल डाल देंगे ताकि दाल हमारी अच्छे से गल जाए। ये देखिए, बकरीद में हमने इतने अच्छे खाने खाए, इतने स्पाइसेस, गोश्त, ये वो, तो अब सोचा कि चलें कुछ हटके बनाया जाए। चलें, अब ये दाल चावल के लिए दाल हमारी रेडी हो जाएगी, तब तक हम दूसरा काम करते हैं। दाल चावल के साथ मैंने सोचा क्यों ना कुछ स्पाइसी सा हो जाए, तो स्पाइसी से बनाने के लिए फिर मैंने सोचा क्यों ना हरी मिर्चें फ्राई की जाए। हरी मिर्चें फ्राई करने के लिए देखिए मैंने 5 हरी मिर्चें ली हैं, बड़ी वाली। आप सबसे पहले ऐसा करते हैं, पेस्ट बनाते हैं। पेस्ट बनाने के लिए मुझे चाहिए 1 लेमन का जूस। लेमन जूस के अलावा मैंने लिया है 2-3 पिंच नमक, 2 to 3 पिंच मैंने ली है हल्दी पाउडर, ½ टीस्पून मैंने ज़ीरा पाउडर और ½ टीस्पून मैंने लिया है धनिया पाउडर है। ठीक है, अब इसको करेंगे हम मिक्स। सब चीज़ें हम एक बाउल में डाल देंगे। देखें ऐसे, ये गया, धनिया पाउडर गया, हल्दी और नमक भी गया, ये गया। कुछ इसका अच्छा सा हमने पेस्ट बना लेना है, लाइक दिस। देखें इस तरीके से, ये देखें ज़बरदस्त हो गया ये। इसको हम ऐसा करते हैं, साइड में रखते हैं। अब हम अपने मिर्चों की तरफ चलते हैं। मिर्चों को मैंने लगाना है इस तरीके से कट। ये देखें, ये हमने कट लगाया। आप चाहें तो इसके अंदर जो बीज होते हैं वो थोड़े निकाल दें, क्योंकि ये बहुत स्पाइसी हो जाती है फिर। ये देखें, इस तरीके से आप करके ये निकाल दें। ये मैंने बीज निकाल दिए। इसी तरीके से मैं सब मिर्चों के बीज निकाल देती हूँ। ये देखें, सारी मिर्चों मैंने कट लगा दिया है। अब ये पेस्ट जो मैंने बनाया है ये इसके अंदर फिल करेंगे हम। ये बहुत मज़ेदार और स्पाइसी सी हमारी मिर्चें फ्राई होती हैं। ये समझ लें कि ये हमारी ख़ानदानी मिर्चें हैं। ये देखें, हमारे घर में सब इसको बहुत बहुत लाइक करते हैं और ये मज़े की भी बहुत लगती हैं। ये देखें, मिर्चें हमारी सारी फिलिंग हो चुकी है, आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर किस तरीके से फिलिंग करी है। ये देखें, इस तरीके से एक कट लगा के। ठीक है, ये सारी हो गई। अब इसको हम जब तक फ्राई कर लेते हैं।
ये देखिए फ्राई पैन में मैंने 1 टेबलस्पून ऑयल गरम कर लिया है। अब हम मिर्च एक एक करके फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑयल हमारा अभी थोड़ा तेज गरम नहीं हुआ है, पर ये स्लो करके इसमें अच्छे से फ्राई हो जाएगी। ये देखें इस तरीके से इसको फ्राई करने के लिए मैंने रख दिया है। इसका कलर चेंज होता है, फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। ये देखें आप, मिर्चें फ्राई होना स्टार्ट हो चुकी हैं हमारी। इसको हम टर्न कर देते हैं इस तरीके से। ये हमारी टर्न हो गई, कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। ये देखें पीछे से बैक साइड से आपका कलर देख सकते हैं। एक एक करके मैं सारा इसको टर्न कर दूंगी सब मिर्चों को। ये देखें अब हम यहाँ से फ्राई करेंगे। ये देखें, ठीक है। ये देखें दूसरे साइड से चेक करते हैं। ये देखें जबरदस्त माशाल्लाह से कैसा कलर आया है। बोथ साइड से कलर आ चुका है। अब दोबारा इसको थोड़ा सा इस तरफ से टर्न कर देते हैं ताकि हमारे जो चारों साइड्स हैं वो अच्छे से फ्राई हो जाएं। ये देखिए जबरदस्त, बहुत अच्छी सी इसमें से खुशबू आ रही है। आप चाहें तो जब रेडी हो जाए तो इसमें आप थोड़ा लेमन जूस ऊपर से और ऐड कर दें, अगर आपको पसंद हो ज़्यादा खट्टा तब। नहीं तो ये सही है, मैंने जितना ऐड करा है इट्स इनफ। ये देखिए ये ऑलमोस्ट हो चुकी है। 1-2 मिनट हम इसको और फ्राई करेंगे। ये देखें इस तरीके से यहाँ से करते हैं, ठीक है। ये देखें चलें, जब तक ये हमारी मिर्च इस साइड से फ्राई होती है तब तक हम अपनी दाल को चेक कर लेते हैं। ये देखें दाल हमारी आहिस्ता आहिस्ता बॉईल हो रही है। इसको अभी हम छेड़ेंगे नहीं, इसमें अभी हम स्पून वगैरह कुछ नहीं डालेंगे, बस इस तरीके से इसको बॉईल होने देंगे 20-25 से 30 मिनट तक, ताकि दाल हमारी अच्छे से गल जाए, ठीक है। ये हम रख देते हैं। अब दोबारा हम अपने मिर्चों को चेक करते हैं। ये देखें इट्स डन, बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। चारों साइड से अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, अच्छा सा कलर आ चुका है, आप देख सकते हैं। फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको निकाल लेते हैं। इसको डिश आउट करके हम जब तक साइड में रख देते हैं। ये देखें इस तरीके से ये गई। चलें अब हम अपनी दाल का वेट करते हैं पहले तो, फिर उसके बाद हम अपने चावलों की तरफ चलते। 20 से 25 मिनट हो चुके हैं, हम दाल को चेक कर लेते हैं। ये देखिए दाल हमारी बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। अब इसको हम मिलाएंगे। ये देखिए देख सकते हैं, देखिए कितनी जल्दी ये दाल गल गई। 25 मिनट लगे थे तकरीबन। अब इसको थोड़ा सा हम इससे और कर देते हैं ताकि ये अच्छे से मैश हो जाए। 1 से 2 मिनट हमने इस तरीके से कर लेना है। ये देखिए ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, निकल गया। ये देखिए बिल्कुल सेट हो चुकी है। अब हम इसमें बघार लगाते हैं जी। तो ये देखें एक पैन में मैंने 3 टेबलस्पून ऑयल गरम करने के लिए रख दिया। अब इसमें मैं सबसे पहले लहसुन ऐड करूंगी। 3 से 4 गार्लिक मैंने लिए थे, इसको बारीक चॉप कर लिया। ये देखें इस तरीके से इसको हमने अच्छे से गोल्डन करना है। लहसुन देखें अच्छा सा गोल्डन हो चुका है। इसमें मैं प्याज ऐड करूंगी। एक स्मॉल साइज का प्याज लिया था मैंने। ये देखें प्याज गया। 2 से 3 अदद कड़ी पत्ता, ये भी गया। अब इसको गोल्डन करेंगे। देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन हो गए। अब इसमें 1/2 टीस्पून जीरा ऐड करेंगे हम और 3 साबुत लाल गोल मिर्चें, ये गई। अब इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए ज़बरदस्त खुशबू आ रही है इसमें से। बघार की खुशबू बहुत मज़े की होती है, इससे दाल में 4 चांद लग जाते हैं। ये देखिए अच्छे से इसको कुछ सेकंड्स तक हमने इसको फ्राई करना है इस तरीके से। चलें चूल्हा बंद करके अब हम दाल पे बघार लगाते हैं। ज़बरदस्त खुशबू, बहुत ज़बरदस्त। इसको 1 मिनट के लिए ऐसे ढक दें ताकि इसका टेस्ट इसके अंदर ही रहे, ठीक है। सारा इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए
दाल बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब इसके ऊपर मैं डालूंगी पिसा हुआ गरम मसाला 2-3 पिंच, ये देखिए। कसूरी मेथी गई इसमें, और ये हमारा हरा धनिया गया। ये देख सकते हैं आप, इसका लुक देखें, जबरदस्त, बहुत बहुत मजे की दाल बनती है ये। चलें, दाल तो हमारी रेडी हो चुकी है, चलते हैं अपने चावलों की तरफ। ये देखें चावल, 600 ग्राम मैंने चावल लिए हैं, आधा किलो से थोड़े से ज़्यादा, 600 ग्राम ऑलमोस्ट जी। इसको मैंने 10 से 15 मिनट तक भिगो लिया है। चलें, अब इसको हम पकाते हैं, बताते हैं क्या करते हैं इसके साथ। एक वॉक में मैंने 3 to 4 टेबल स्पून ऑयल डाल लिया। अब इसमें मैं एक मीडियम साइज का प्याज कट करके डालूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, हल्का सा फ्राई करना है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे रिसीव हो सके। ठीक है, ये देखें, इसको अच्छे से फ्राई करना है कुछ सेकंड। ये देखें, सिर्फ सॉफ्ट करनी है हमें, अच्छे से इसको सॉफ्ट कर लेंगे। ये देखिए, प्याज अच्छे से हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें मैं साबुत गरम मसाला ऐड कर दूंगी, जिसमें मैंने लिया 1/2 टीस्पून जीरा, 2 लौंग, 1 पिंच काला जीरा, 3 से 4 काली मिर्चें और 1 ली है दालचीनी। बस, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको हल्का सा फ्राई किया। सादे चावलों के लिए बहुत मजे से इसमें खुशबू आती है, बहुत अच्छा इसका टेस्ट आ जाता है। प्लेन राइस हो तो ये हल्का सा इसका बघार लग जाए तो वाह, जबरदस्त। ये देखिए, ठीक है, फ्राई हो गया। अब इसमें मैं पानी ऐड कर दूंगी। ये देखिए, मैं तकरीबन 2 कप पानी डालूंगी। जितने हमने चावल लिए हैं उस हिसाब से बस आधा कप ज़्यादा, ठीक है। मैंने बासमती राइस लिए हैं, ये देखिए। अब इसमें मैं नमक ऐड कर दूंगी। 2 टीस्पून मैंने नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। ये देखिए, इसको कवर कर दूंगी। ये देखें, पानी में हल्का हल्का सा बॉयल आ रहा है। हम इसमें चावल ऐड कर देते हैं हमारे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे चावल गए। ये जबरदस्त, ये ठीक है। सारे हम अच्छे से डाल देंगे, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे इसके अंदर। ये हो गए, मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए, इसे हम कवर कर देंगे 2 से 3 मिनट के लिए ऑलमोस्ट। फिर हमें इसमें बीच में चेक करते रहेंगे और आपको भी दिखाते रहेंगे, ठीक है। मैं इसको कवर कर देती हूँ। इसको हम थोड़ी देर में चेक करते हैं। चलें, चेक करते हैं हम। बिस्मिल्लाह। ये देखिए, मैंने आपको हमेशा कहा है थोड़ा अपोजिट के साइड से उठाया करें ताकि बर्न ना हो। ये देखें, अब इस स्टेज पे हम थोड़ा सा नमक टेस्ट कर लेंगे, हमें पता चल जाएगा। अगर कम होगा तो हम इसमें और ऐड कर देंगे। तो नमक टेस्ट करेंगे, नमक बिल्कुल ठीक था। ये देखिए, अभी इसमें थोड़ा पानी है, आप देख सकते हैं। ये देखें, तो इसको मैं दोबारा कवर कर देती हूँ ताकि ये अच्छे से दम हो जाए, और फ्लेम को स्लो कर देती हूँ। इसको हम थोड़ी देर बाद चेक करेंगे जी। ये देखें, जबरदस्त चावल दम हो चुके हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के। इनको हिला के चेक करते हैं। ये देखिए, खिले खिले चावल बिल्कुल, ठीक है। चलिए, ये देखें, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। हमने जो इसमें गरम मसाला ऐड किया था, थोड़ा सा उसकी खुशबू से बहुत बहुत ज़्यादा महक रही है। देखिए, ज़बरदस्त हो गया। चलिए, अब इसे
इसे निकालते हैं, डिश आउट करते हैं और फाइनल प्रेजेंटेशन आपको दिखाते हैं। ये देखिए मज़ेदार से हमारे चावल और ये दाल और ये हमारी मिर्चें बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। बहुत ही मज़ेदार सा खाना हमारा बिल्कुल तैयार है, खाने के लिए जल्दी से रेडी है। कौन कौन आ रहा है, कौन कौन खाएगा इसको? चलें ठीक है, अब ये हमने आपके सामने रख दिया है। अब आपको ऐसा ही सेम इसी प्रोसेस से बनाना है, घर में ट्राई करना है और मुझे कमेंट्स करके बताने हैं कि कैसा बना है आपका दाल चावल विद ये फ्राइड मिर्चें। ठीक है, जब तक नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक अपना और अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़, लव यू ऑल।